नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है हिचकी के बारे में। दरअसल आप जब भी हिचकी आती है तो हम क्या सोचते हैं कि कोई हमें याद कर रहा है, लेकिन 1-2 बार आए, 3 बार आए, 4 बार आए, 6-7 बार भी आए तो हम यही कहेंगे कि कोई हमें याद कर रहा है, तो ज़्यादा हम इसे सीरियस नहीं लेते हैं। बट कभी कभी क्या होता है, कंटिन्यूस होता चला जाता है, तो उस कंडीशन में आपको ये नहीं कहना है कि जी मुझे कोई ज़्यादा याद कर रहा है या सारे रिश्तेदार आपको याद करना शुरू कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, समझे, ये एक आपको एक इशारा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। हिचकी क्यों आती है, समझे आप, हिचकी क्या कारण है आने का। जो फेफड़ों का हमारा निचला हिस्सा होता है ना, उसे डायफ्राम बोलते हैं। डायफ्राम जो है हमारे पेट को और फेफड़ों को अलग करता है। जो हिस्सा होता है हमारा डायफ्राम, वो वहाँ से फेफड़े और पेट अलग अलग हो जाते हैं। तो जब डायफ्राम में कोई प्रॉब्लम आती है, कोई अवरोध आता है, कोई रुकावट आ जाती है, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो ये तेज़ी से हवा छोड़ता है जो हिचकी के रूप में बाहर निकलती है। हिचकी आपने देखी होगी, किसी किसी को लंबे समय तक चलती चली जाती है, 5 मिनट 10 मिनट। काफ़ी सारे उपाय करते हैं। आप पानी पीते हैं, बहुत से बताते हैं कि जी पानी पी लीजिए आप, कहीं कहीं कारगर भी है, मैं गलत नहीं मान रहा उस चीज़ को, सही है। पानी पीते हैं तो आपको हिचकी आना बंद हो जाता है, वास्तविक बात है ये। बट कभी कभी इस कंडीशन में ऐसा होता है कि पानी पीने से भी आपकी हिचकी नहीं रुकती है। अब आप क्या करें, तो मैं कुछ उपाय बता रहा हूँ, आप उन्हें फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको आराम मिलेगा। और आश्वस्त रहिए, कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं होती है, आराम जरूर मिलेगा। कारण इसका सीधा सीधा होता है कि अगर आपके ज़्यादा एसिडिटी बनी हुई है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, आपको गैस बना हुआ है, आपको अपच है, आपको जो डाइजेशन की प्रॉब्लम है, तो हिचकी आना एक लाजमी बात बन जाती है आपके लिए। ज़्यादा मिर्च मसालेदार खाना खाना, ज़्यादा टेंशन लेना, रात को देर तक जागना, बहुत सारे कारण ऐसे हो जाते हैं जिससे आपको हिचकी आ जाती है। तो टेंशन आपको नहीं लेनी है, रात को अच्छी नींद लेनी है, आपको तला भुना भोजन नहीं करना है, कब्ज़ आपको नहीं रहने देनी है। कब्ज़ रहेगी तो हिचकी आएगी ही आएगी, ठीक है। अब आपको मैं कुछ उपाय बता रहा हूँ, वो आप उपाय करेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा, सीधे चलता हूँ उन उपायों की तरफ। तो उपाय नंबर 1, आपको क्या करना है, आपको लेना है दोस्तों पीनट बटर, मूंगफली का बटर। तो आप उसे 1 चम्मच ले लीजिए, आपको हिचकी जो आ रही है उससे फ़ायदा हो जाएगा। पीनट बटर अगर घर में है तो आप उसका सेवन कर सकते हैं, नहीं है मार्केट से आप ले सकते हैं, बड़ी आसानी से मिल जाता है। लेकिन अगर आपको लगता है कि महंगा आता है या आप नहीं खरीदना चाहते हैं, आप घर का ही कोई चीज़ इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आपके लिए उपाय नंबर 2, अगर आप पीनट बटर नहीं लेते हैं तो आप एक काम कीजिए, आइस क्यूब लीजिए, बर्फ़ होती है ना फ्रिज में जो जमाते हैं हम ट्रे में, बर्फ़ लीजिए, एक पन्नी में भर लीजिए, पॉलीथीन में कर लीजिए, उससे जो है गर्दन के यहाँ पिछले हिस्से पर यहाँ लगाइए और थोड़ी देर उसे आप वहीं लगा रहने दें। अगर ज़्यादा कुछ थोड़ा सा आपको इरिटेशन होती है तो थोड़ी देर हटा लीजिए, फिर आप उसे वहीं रख दीजिए। ऐसा करेंगे, आप मसाज देंगे, आप उससे आइस क्यूब से आप मसाज देंगे अपने नेक को, गर्दन को, तो भी आपकी हिचकी रुक जाएंगी। अब बात करते हैं उपाय नंबर 3 की। इस तीसरे उपाय में आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, तीसरे उपाय में कुछ नहीं करना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको हिचकी आई जा रही है, नहीं रुक रही है, पानी भी पी के देख लिया आपने, बहुत सारे उपाय करके देख लिए, नहीं हो पा रहा है कुछ भी, तो आपको क्या करना है, आप जहाँ भी हैं उसी कंडीशन में नीचे बैठ जाइए, उखड़ू। आप जानते हैं उखड़ू कैसे बैठते हैं, तो आप उखड़ू बैठ जाइए और ऐसी कंडीशन में बैठिए कि आपके जो पैर हैं वो आपके छाती से टच हो रहे हों, घुटने आपके छाती से टच हो रहे हों, बिल्कुल सटाकर ऐसे बैठ जाइए उखड़ू, आपके घुटने आपकी छाती पर टच हो रहे हों। ये तीसरी कंडीशन मैंने आपको बताई। अगर आप इस कंडीशन में बैठे रहते हैं 5 मिनट तो भी आपकी हिचकी रुक जाती है। अब बात करूंगा उपाय नंबर 4 की। दोस्तों ये बहुत से लोग कहते हैं, लेकिन ये मैंने आजमाया हुआ भी है, ऐसा नहीं है कि मैं सुनी सुनाई बात कर रहा हूँ, ये तो ऐसा है कि मैंने 1-2 बार आजमाया भी है और काफ़ी कारगर भी रहा है। आप रोगी का, जिसे हिचकी हो रही है, उसका ध्यान हटाने की, भटकाने की कोशिश कीजिए, या तो आप उसे डरा दीजिए। हो आप ऐसा करेंगे, देखिए ज़्यादा इतना भी कोई दिक्कत नहीं होगी उसे कि कोई हार्ट अटैक आ जाएगा। आप बोलोगे जी डरा दिया तो उसे हार्ट अटैक आ गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे, इतने में नहीं डरता भाई। बच्चे खेलते भी हैं ऐसा करके, छुप जाएंगे गेट के पीछे एकदम से बोलेंगे। तो आप अगर ऐसे कर देंगे ना
तो भी उसका ध्यान हट जाएगा और हिचकी आनी बंद हो जाएगी। या फिर आप उसे कुछ ऐसी चीज़ें बता दीजिए, भाई मैंने यार तुझे कब कहा, तूने उससे जाके ऐसा कह दिया मेरे बारे में, तूने यार मेरी ऐसी लगा दी बात, झूठी सच्ची, मैंने तो ऐसा कहा नहीं। मतलब आप उसे ऐसा कन्विंस कर दीजिए, ऐसी स्थिति में उसे पहुंचा दीजिए ताकि वो सोचने पर मजबूर हो जाए। देखिए जब वो उसे हिचकी आ रही है ना, उसका ध्यान उसी पे ही है, बार बार उसे हिचकी आ रही है, ध्यान उसका हट नहीं रहा है, तो वो क्या कंडीशन बनती है, उसका ध्यान उसी पर केंद्रित है, तो हिचकी आती रहेगी। जब आप उसका ध्यान हटा देंगे तब ऐसी कंडीशन में उसकी हिचकियां बंद हो जाएंगी। तो आप चाहे तो वो ऐसे करके डरा दें या फिर उसका ध्यान भटका दें। जैसे मैंने आपको बताया कि कोई ऐसी बात शुरू कर दें, कोई ऐसी चीज़ उसे बता दें कि भाई आपको मैंने इतने पैसे दिए थे, आपने मेरे पैसे नहीं उठाए। वो देखिए आप अपनी एक्टिंग कीजिए। अभी आपको लग रहा है कि जी ऐसे थोड़ी ना, कोई मान लो बेवकूफ़ थोड़ी ना, वो आपकी एक्टिंग पर निर्भर करता है कि आप कितने अच्छे एक्टर हैं। मैंने तो किया है भाई, मैंने जिस तरह से किया है वो मैं जानता हूँ, लेकिन आप भी अपनी तरह से एक्टिंग कर सकते हैं उसमें। ऐसा कुछ नहीं है कि उसे हार्ट अटैक हो जाएगा, इतना जरा सा आप कुछ बोल दोगे, इतना भी कच्चा दिल नहीं होता इंसान का। तो उस चीज़ में आप ना डरें, उस चीज़ के बारे में ज़्यादा ना सोचें। तो 4 उपाय आपके हो गए। और लास्ट जो बता रहा हूँ, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, बेहतरीन उपाय जो मैंने अभी तक बताया, ऐसा नहीं है कि बेहतरीन नहीं है, अच्छे नहीं है, उपाय ये भी अच्छे हैं, इनसे भी आपको कारगर रिजल्ट मिले। बट जो लास्ट का मैं बता रहा हूँ ये तो काम करेगा ही करेगा। आपको क्या करना है वो समझ लीजिए। 1 चम्मच नींबू का रस, या फिर 1 नींबू में जितना रस हो वो आप ले लीजिए। 1 चम्मच नहीं, जितना भी आपके नींबू में एक रस हो वो आपको पूरा ले लीजिए, और उसमें 1 चम्मच शहद मिला दीजिए। ठीक है, 1 नींबू में जितना रस हो उसे निचोड़ लीजिए, कप में, कटोरी में, जिसमें भी आप चाहें, उसमें 1 चम्मच शहद मिला दीजिए, मिक्स कीजिए, उसे पी जाइए। हल्का पानी मिलाना पड़े, अगर आप सोचते हैं कि ये जो लिक्विड फॉर्म बनी है ये थोड़ी टाइट है, तो इस कंडीशन में आप क्या करें, आप उसमें हल्का सा पानी मिला दीजिए ताकि आपको पीने में आसानी हो। दोस्तों अगर आप इसे पी जाते हैं नींबू और शहद के मिश्रण को, तो आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। ये आजमाए हुए नुस्खे हैं जो मैंने आपके सामने रखे हैं। 5 मैंने आपको तरीके बताए, 5 आपको नुस्खे बताए जिससे आपकी हिचकी आना बंद हो जाती है। शुरुआत करें पानी से, जब भी हिचकी आए 1 गिलास पानी पी जाइए, हिचकी वहीं से ही बंद हो जाएगी। लेकिन कभी कभी कंडीशन ऐसी होती है कि नहीं रुकती है, तब इन 5 उपाय में से आप कोई सा भी एक कर सकते हैं, जरूर लाभ होगा। सारे आजमाए हुए फॉर्मूले हैं और इनमें से 5 में से 3 तो मैंने खुद आजमाए हुए हैं। तो 2 मैं ये नहीं कह रहा हूँ वो काम नहीं करेंगे, काम वो करेंगे, लेकिन 3 तो मेरे पक्के आजमाए हुए हैं, काम होता है, बनता है। तो दोस्तों अगर आपको कोई ऐसी समस्या है तो आप इन्हें करके देखें और स्वास्थ्य का लाभ पाएं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बगल वाले घंटे को भी बजा दें ताकि मैं अगर अगली वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए। अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद, नमस्कार।